हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्नो फूड चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं वनीला कपकेक विदाउट ओवन। शुरू करने से पहले फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए। फर्स्ट हम प्रीहीट करेंगे। प्रीहीट के लिए मैंने प्रेशर कुकर में सॉल्ट डाल दिया है। सॉल्ट को इस तरह से फैला लीजिए। इसके बाद इसके ऊपर एक स्टैंड रख लीजिए। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो कोई एक तरह का मोल्ड भी रख सकते हैं। इसके बाद हम प्रेशर कुकर को ढककर इसके ऊपर वेसल नहीं लगाइए। 10 to 15 मिनट्स तक इसको हाई फ्लेम पर प्रीहीट कर लीजिए। अब हम एक बोल में 1.5 कप मैदा डालेंगे, 1/2 कप पाउडर शुगर को मैंने जार में डालकर थोड़ा बारीक पीस लिया था। इसका पाउडर बना लिया है। 1/2 टेबल स्पून बेकिंग सोडा, 1.5 टेबल स्पून बेकिंग पाउडर, पिंच ऑफ सॉल्ट। इनको छानकर एक बोल में रख लीजिए। हमने 2 एग्स ले लिए हैं, रूम टेम्परेचर पे रख लिया था। इसमें हम 1/2 कप ऑयल ऐड करेंगे, कुकिंग ऑयल। इसके बाद 1 टेबल स्पून वनीला एसेंस। इन चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। टू to 3 मिनट्स तक हमने एग को इस तरह से फेंट लिया था, अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम नेक्स्ट प्रोसीजर करेंगे। जो हमने पहला मिक्सचर बनाकर रखा था पाउडर, इसमें इस एग के मिक्सचर को स्लोली अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसमें 1/2 कप मिल्क ऐड कर लीजिए और अच्छी तरह से फेंट लीजिए, लम्स नहीं रहना चाहिए। 2 to 3 मिनट्स हमने मिक्सचर को अच्छी तरह से फेंट लिया था। देखिए कितना स्मूथ टेक्सचर आ गया है। मेरे पास ऐसे मोल्ड्स हैं, आप चाहे तो रबर मोल्ड्स या फिर पेपर मोल्ड्स भी यूज़ कर सकते हैं। इसको आप इस मिक्सचर को आप 1 स्पून की मदद से इस मोल्ड्स में डाल लीजिए। पूरा मत डालिए, थोड़ा सा हाफ इसको फिल मत कीजिए, हाफ एम्प्टी ही रखना चाहिए। अब सारे मोल्ड्स में हम इसी तरह से फिल कर लेंगे। हमने जो प्रेशर कुकर को प्रीहीट करने के लिए रखा था, इसमें हम इन मोल्ड्स को रख लेंगे स्लोली। इसके बाद हम प्रेशर कुकर को विदाउट वेसल क्लोज कर लीजिए। क्लोज करके इसमें हम मीडियम लो फ्लेम पर 30 to 40 मिनट्स तक इसको बेक करेंगे। 30 मिनट्स के बाद हम प्रेशर कुकर ओपन करके देखेंगे हमारा कपकेक पका है या नहीं। इसके लिए एक टूथपिक की मदद से हम इस तरह से चेक करके देखेंगे। अगर टूथपिक साफ आई है तो इसका मतलब हमारा कपकेक पक चुका है। अब हमारा कपकेक रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से फूलकर कपकेक पका हुआ है। इसको हम स्लोली निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे कपकेक रेडी है। कितनी अच्छी तरह से स्पंची हुआ है। देखिए, आप देख सकते हैं, ये देखिए कितना स्पंची है। टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया है इसका। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। क्रिसमस का मौका है कि आप कपकेक घर में बनाकर एक बार ट्राई करके देखिए और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए कि टेस्ट कैसा आया था। थैंक यू फ्रेंड्स, हमारे चैनल को देखने के लिए। थैंक यू। और वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए।